यॉर्निंग ये सब करते हैं, पर क्या आपको पता है हम यॉर्न क्यों करते हैं? सिंपल और शॉर्ट आंसर है, साइंटिस्ट कहते हैं कि जब हम बोर होते हैं या थके हुए होते हैं तब हमारे ब्रेन को फ्रेश एयर की जरूरत होती है। यॉर्निंग से हम ज्यादा ऑक्सीजन लेते हैं जो हमारे ब्रेन को कूल करता है और अलर्ट बनाता है। यॉर्निंग कॉन्टेजियस होता है, अगर आप किसी को यॉर्न करते देखते हैं तो आप भी यॉर्न करेंगे। ट्राई करके देखिए। अगर आपको ये शॉर्ट एक्सप्लेनेशन पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और नए फन फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।